All I'm saying. नमस्कार, हमारे चैनल HBL प्लस में एक बार फिर से आपका स्वागत है। सर्दियाँ समझ लो आ चुकी है, शुरुआत हो रही है सर्दियों की। तो खांसी, ज़ुकाम, नज़ला इन सब की बहुत कॉमन प्रॉब्लम हो जाती है लोगों को। हालांकि जिनको एलर्जी भी होती है उनको भी छींकें आती है। खांसी, कफ, कोल्ड की प्रॉब्लम से वो लगातार जूझते हैं। तो इसके लिए एक आसन बताता हूँ। आसन क्या बल्कि क्रिया है पूरे तरीके से। नाम सब कुछ जानते हैं कपालभाति, लेकिन कपालभाति किस तरीके से करनी है, पूरी क्रिया पूरा डिटेल में इसके बारे में जानेंगे। और घरेलू उपाय भी कि क्या कर सकते हैं इससे बचने के लिए। इससे स्टार्ट करते हैं, क्योंकि सर्दियों में इन्फेक्शन भी बहुत जल्दी पकड़ता है लोगों को। तो इसके लिए कपालभाति करने का तरीका बताता हूँ। कपालभाति जो नॉर्मल तरीका करने के लिए बिल्कुल सिंपल, इनहेल करना है, सांस अंदर खींचनी है पूरी, हाथ ज्ञान मुद्रा में। और आपने ज़रूरी नहीं है पद्मासन में बैठना है, सुखासन में भी बैठ सकते हैं, जैसे इजीली बैठा जाए। इनहेल 30 से 40 बार, 50 बार, जितना आउट स्ट्रोक लगा सके। चालीस से 50 बार ये लगाने हैं। उसके बाद लेफ्ट से एक बार आउटवर्ड स्ट्रोक्स और राइट से स्ट्रोक्स। स्टार्टिंग बाएं से करनी है, लेफ्ट से शुरू करना है। लेफ्ट को बंद करना है, राइट को बंद करना है, सॉरी, और लेफ्ट से स्टार्ट करना है। फिर इसके बाद लेफ्ट को बंद करना है और राइट से आउटवर्ड। ये संपूर्ण क्रिया है। इसमें बहुत से लोगों की समस्या आएगी कि जिसमें कुछ जब आप करने लगेंगे तो किसी का लेफ़्ट नोस्ट्रिल बंद होता है, किसी का राइट नोस्ट्रिल बंद होता है। तो इसमें इसका इलाज ये ध्यान रखना है, इसका बहुत ही बढ़िया उपाय है कि अगर आपका राइट नोस्ट्रिल बंद है तो लेफ़्ट बाई करवट लेके सो जाए, थोड़ी देर लेट जाए। और अगर लेफ़्ट नोस्ट्रिल बंद है तो दाई करवट लेके लेटना है आपने। उससे वो देखना बहुत जल्दी खुल जाएगा। और इसके लिए दो उपाय जो बता रहा हूँ, घरेलू उपाय जो है, एक तो स्टीम रेगुलर ले, कि सर्दियों में स्टीम ज़रूरी है ताकि नोस्ट्रिल्स हमारे नाक खुले रहे। और दूसरा, अगर बहुत ज़्यादा कफ एंड कोल्ड खांसी हो चुकी है, मान लो ज़ुकाम है, तो दूध के अंदर 2-3 लौंग, 4 से 5 काली मिर्च, अदरक और हल्दी, कच्ची हल्दी, दोनों को कद्दूकस करके दूध को उबाल के 4 से 5 मिनट उबाल के बढ़िया से दिन में 2 से 3 टाइम पिए इसको। तो देखना खांसी, ज़ुकाम, नज़ला बिल्कुल दूर हो जाएगा। और इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें, क्योंकि अब सर्दी आ रही है, सर्दियों में अपना ध्यान रखना ज़रूरी है। योग करते रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे।